नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बाबू सिंह पाल द हेल्थ फिटनेस चैनल में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ दोस्तों बहुत ही खास किस्म की सिरप। यह किन चीज़ों में होती है और किस तरह काम करती है और किस बीमारी में इसे यूज किया जाता है दोस्तों, वो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों, जिसका नाम है वेनाडेल कप फार्मूला सिरप। जी हाँ दोस्तों, यह एक कप कोल्ड सिरप है। जी हाँ दोस्तों, जो कि खांसी, जैसे कि खांसी आना, कैसी भी खांसी हो दोस्तों, और साथ में सर्दी वाली खांसी, और जैसे कि आपके गले में खराश भी हो जाती है खांसी की वजह से, उसमें बहुत ही लाभकारी और गुणदायक है दोस्तों। जी हाँ, खांसी और सर्दी, गले में खराश, जुकाम उखाम, उसमें वेनाडेल कफ सिरप बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों। और अगर इसकी डोजेस की बात की जाए दोस्तों, तो इसे आप चिल्ड्रेन को 2 से 2 ml की 5 ईयर के बच्चे को दे सकते हैं, 2 से 5 ml, और 1/2 टिप 2.5 ml दे सकते हैं आप 6 से 12 साल के बच्चे को, और 1 टिप दे सकते हैं 5 ml 12 साल के बच्चे को, और 2 टिप्स यानी कि 10 ml दे सकते हैं यहाँ पर 12 साल से ऊपर से 24 तक के। जी हाँ दोस्तों, अगर इसमें पाया जाता है दोस्तों डाइफेनाइल में हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट। जी हाँ दोस्तों, जो बहुत ही अच्छा सॉल्ट है, बहुत ही कमाल का सॉल्ट है। कैसी भी खांसी हो, सूखी खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, जी हाँ, वेनाडेल। और अगर इसकी कंपनी की बात की जाए दोस्तों, अगर इसकी कंपनी की बात की जाए, इसकी कंपनी में बताने जा रहा हूँ आपको। इसकी कंपनियाँ दिखाई नहीं दे रही अभी, तो मैं बता रहा हूँ आपको कंपनी। बायोटेक फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी की है दोस्तों। और इसकी MRP की बात की जाए तो 99 रुपये यानी कि 99 रुपये MRP है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और अभी तक बाबू सिंह पाल द हेल्थ फिटनेस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और पास में लगे बेल आइकन को दबा दें ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।